तो हेलो गाइज़, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइज़, कभी ना कभी जो आप कटर मशीन यूज़ करते हैं वह कभी ना कभी तो जाम हुआ ही होगा और आप परेशान हो जाते हैं कि यह बंद हो गया है, इसको कैसे रिपेयर करें। तो गाइज़, बिल्कुल सिंपल सॉल्यूशन है जो आपको हम बताएंगे। आपको घर पर ही इजी तरीके से इसको चेंज कर लेना है। गाइज़, क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको स्क्रू ड्राइवर से इसको खोल लेना है, जो कि बहुत ईजी रहेगा और आप ईजी तरीके से इसको खोल सकते हैं। हम जल्दी से इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसके आगे की प्रोसेस क्या होगी। तो गाइस, जैसे कि हमने इसको खोल लिया है, जो कि बहुत आसानी से यह खुल चुका है और आप देख सकते हैं इसमें एक बेरिंग टाइप का लगा हुआ होता है, जो कि अंदर इसके बेरिंग होगा वह जाम हो गया है। और गाइस, जो आप आगे इसका यह रोटर टाइप का देख रहे हैं, यह अंदर लगा हुआ होता है, जो कि आगे की शाफ्ट से चलता है और इसमें शाफ्ट भी होती है जो कि अंदर लगी हुई होती है, जो कि रोटर के सहित इसको घुमाती है तो यह वर्क करता है। तो सबसे पहले हमें इसी को खोलना है, जो कि आप कुछ रख के इसको खोल सकते हैं। आपको हैमर की मदद से इसको ठोकना है ऊपर से और आप इजी तरीके से इसको निकाल सकते हैं। जो कि यह शाफ्ट है, इसके अंदर एक बेरिंग होगा जो कि 6201 के करीब होगा। तो आपको इसको खोलना है बहुत आसानी से। हम इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं कि कौन सा इसमें बेरिंग यूज़ होता है। तो हम इसको खोलते हैं। तो गाइस, हमारी यह शाफ्ट खुल चुकी है और आप देख सकते हो हमने इस शाफ्ट को खोल लिया है। अब इसका जो किर्रा होता है उसको आगे निकाल देंगे और जो गाइस इसमें बेरिंग लगा हुआ है 6201, तो इसको भी निकालना है हमें। सबसे पहले गाइस, इसके ऊपर एक रिंग लगी हुई होती है, जो कि इसको सेफ्टी देती है ताकि यह बेरिंग बाहर ना आए चलते समय या कुछ भी प्रॉब्लम ना हो। तो आपको पहले उस रिंग को निकालना होगा। तो गाइस, प्लाकर की मदद से या आप पेचकस की मदद से इसको निकाल सकते हैं, जो कि हम आपको दिखाते हैं कैसे आपको इसको निकालना है और बहुत आसान रहेगा। आपको एक पिंचेस की मदद से इसको पकड़ना है और दूसरी साइड में आपको एक पेचकस को लगाना है ताकि यह निकल जाए। तो हम इसको निकालते हैं और आपको दिखाते हैं। तो गाइस, हमने बेरिंग को निकाल लिया है, जो कि बहुत आसानी से हमने इसको निकाल लिया है। और गाइस, इस यह जो बेरिंग है वह जाम हो चुका है, जो काफ़ी ज़्यादा टाइट हो चुका है और यह मॉडल नंबर जो आप देख सकते हो 6201 बेरिंग है। तो गाइस, इसमें हम न्यू एक बेरिंग डालेंगे जो कि 6201 का होगा। आपके पास कोई भी कंपनी का हो आप डाल सकते हैं। हमारे पास SKI का है तो हम वह डाल लेंगे। आपके पास जो भी मॉडल हो आप डाल सकते हैं। गाइस, जैसे कि हमने यह बेरिंग लाए हैं नया वाला 6201, तो आप उसको इसमें डाल सकते हैं, जो कि बहुत आसानी से यह डल जाएगा। आपको हथौड़ी की मदद से इसको ठोक देना है और आपके पास जो यह एक शाफ्ट होगी तो आपको इसको आराम से ठोकना है ताकि यह नीचे चला जाए। फिर आपको बासर डालना है, जो उसका लॉक होता है। आपको दोनों साइड पिंचेस की मदद से इसको पकड़ के लगा देना है। तो गाइस, हमारा लॉक लग चुका है। अब इसको हम लगाते हैं। इसमें हमें शाफ्ट लगानी है, जो कि बेरिंग की शाफ्ट होगी और शाफ्ट लगाने के लिए आपको एक हैमर की मदद से इसको आराम आराम से लगाना है ताकि यह अच्छे से सेट हो जाए। तो गाइस, इसको लगाते हैं। अब गाइस, जैसे कि आपके पास पाइप पड़ा होगा, पाइप के ऊपर रख के आप इसको आराम से लगा सकते हैं, सेट कर सकते हैं। अब इसका गेयर लगाना है, गेयर आपको लगाना है और इसके अगर आपके पास पाइप का टुकड़ा हो तो गेयर के ऊपर रख के आप इसको लगा सकते हैं, जो कि आसानी से सेट हो जाएगा। आपको गेयर के ऊपर एक पाइप का टुकड़ा भी रखना पड़ेगा ताकि यह टूटे ना गेयर। तो पाइप का टुकड़ा रख के आपको इसको इसी तरीके से सेट करना है। तो गाइस, इसको हम कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं। तो गाइस, हमने इसको सेट कर लिया है। अब गाइस, इसमें हम इसको ग्राइंडर में सेट करेंगे, जो कि कटर मशीन है, इसको आसानी से सेट करेंगे। तो गाइस, वैसे ही आपको जैसा हमने निकाला था वैसे ही आपको इसमें रखना है और इसमें 4 स्क्रू होते हैं, जो आपको 4 स्क्रू को भी अच्छे से टाइट करना है और आपको सबसे पहले इसको घुमा के देख लेना है कि यह चल रहा है कि नहीं। अब गाइस, आपको ये इसके चारों स्क्रू को टाइट करना होगा। तो जल्दी जल्दी हम इसके स्क्रू को टाइट करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो गाइस, हमारे स्क्रूज के चारों टाइट हो चुके हैं, जो कि अच्छे से हमने इसको टाइट कर लिया है। अब इसको हम चेक करके देखेंगे कि यह वर्क करता है कि नहीं, क्योंकि गाइस इसमें थोड़ी सी ही प्रॉब्लम थी, जो कि आपको हमने बताया है और आपको इजी तरीके से इसको सेट करना भी आ गया होगा। तो आपको आप सीरीज़ बोर्ड में इसको लगाना है और इसको चेक करना है कि यह वर्क कर रहा है कि नहीं। तो गाइस, हम इसको लगाते हैं। ये देख सकते हो गाइस, राउंड तो अच्छे से ले रहा है और बहुत ही बढ़िया चल रहा है। बिल्कुल भी नॉइस यानी आवाज़ नहीं आ रही है इसमें, जो कि ग्राइंडर की आवाज़ होती है प्रॉपर वही आवाज़ आ रही है, क्योंकि हमने इसका जो बेरिंग है वह चेंज कर दिया है। गाइस, वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।